हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एसकेटी पाठशाला। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल डीएचके स्टडी पर। देखिए, आज जो एनटीपीसी का टाइपिंग टेस्ट का जो एग्जाम चल रहा है, वो जो फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम है वो कैंसिल हो गया है। और कैंसिल क्यों हुआ है, पूरा मामला इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को बिल्कुल अंत तक आप लोग बने रहिएगा। देखिए, जो ये है नोटिस ऑन कैंसिलेशन ऑफ शिफ्ट 1 टाइपिंग स्किल टेस्ट हेल्ड ऑन 12/8/2022। ठीक है, आज का जो फर्स्ट शिफ्ट का आपका एग्जाम था वो कैंसिल हो गया है, उसी के बारे में ये नोटिस है। चलिए नोटिस पढ़ते हैं। द फर्स्ट शिफ्ट कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट अगेंस्ट CN नंबर 1/2019 हेल्ड ऑन अगस्त 12/2022 स्टैंड्स कैंसिल्ड ड्यू टू टेक्निकल रीजन्स। देखिए, जो टेक्निकल रीजन है इसी के चलते कैंसिल हुआ है। द री एग्जाम ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट ओनली फॉर द कैंडिडेट्स हु वेयर प्रेजेंट एंड अटेंडेंट द टेस्ट इन द फर्स्ट शिफ्ट विल बी हेल्ड शॉर्टली। देखिए, ये बहुत बड़ा बात है कि जो आज एग्ज़ाम में अपीयर हुए हैं उन्हीं को जो री एग्ज़ाम होगा उनमें बैठने का मौका दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि जो एग्ज़ाम छोड़ दिए वो भी सोच रहे होंगे कि री एग्ज़ाम हो गया तो हमको भी बैठने का मौका मिलेगा, तो ऐसा बात नहीं है। ठीक है, जो आज पहुँचे होंगे उन्हीं को जो री एग्ज़ाम होगा उसमें बैठने का मौका मिलेगा। द डेट एंड टाइम ऑफ री एग्ज़ाम विल बी नोटिफाइड इन ड्यू कोर्सेज। ठीक है, द लिंक फॉर व्यूइंग द एग्ज़ाम सिटी एंड डेट एंड डाउनलोडिंग ऑफ ट्रेवलिंग अथॉरिटी for SC/ST candidates will be made available on website 10 days prior to the date of examination। देखिए, अभी कहा नहीं गया है कि कब आपका एग्ज़ाम होगा, लेकिन ये कहा गया है कि शॉर्टली होगा, बहुत जल्द ही एग्ज़ाम हो जाएगा, और डेट अभी नहीं दिया गया है कि कब होगा। कैंडिडेट्स आर एडवाइज टू रेफर ओनली टू द ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ RRBs फॉर लेटेस्ट अपडेट्स ऑन द रिक्रूटमेंट प्रोसेस। प्लीज़ डू नॉट बी मिसहेल्ड बाई अनऑथेंटिकेटेड सोर्सेज। ठीक है, तो ये नोटिस है आपका। एग्ज़ाम आपका जो फर्स्ट शिफ्ट में जिनका भी एग्ज़ाम था टाइपिंग टेस्ट का, उनका एग्ज़ाम कैंसिल हो गया है टेक्निकल इशू के चलते, और आपका एग्ज़ाम बहुत जल्द होगा ऐसा कहा गया है रेलवे के द्वारा। ठीक है, और जो एग्ज़ाम में अपीयर हुए हैं उन्हीं को री एग्ज़ाम में मौका मिलेगा एग्ज़ाम को देने के लिए।